पहिल्या मध्ये काक्षवाड आणि तोरणकोडी दोघ संघ या ठिकाणी खेळताना दिसत आहेत आणि या ठिकाणी पवनराजा काक्षोड संघाकडनं परेड चालू आहे आणि सात खेळाडू करणकुडी संघामध्ये डिफेन्ससाठी ग्राउंड मध्ये मोजूद आहेत पर से एंटी रेट और इस बार काफी तगड़े स्ट्रांग राइडर तोरण कुड़ी के लिए एक बढ़िया चंचल पगड़ी रेड करते हुए जब से नंबर बारह के खिलाड़ी क्रॉस करने के बाद वापसी कर गए थर्ड रेड टूआ डाइरे तो यहां पे योगेश के लिए दुआ डाई का इशारा योगेश के लिए पॉइंट लेना बहुत ही जरूरी द्वारा इशारा राइड राइड वन पॉइंट बाय तोरण कुड़ी तोरण कुड़ी के दिन एक बढ़िया उभरती टीम लग रही है और डायरेक्ट तोरण कुड़ी के लिए बिगुल बच चुका है तेन नंबर के राइडर के लिए हर हाल में तोरण कुड़ी के राइडर को पॉइंट लेना पड़ेगा यहां पर पॉइंट्स के बिना काम नहीं चलने वाला बढ़िया रनिंग है टच वन टच पॉइंट बाय तोरण कुड़ी का डिफेंस तोरण कुड़ी के खेमे में मौजूद इस मैच के बाद एक और बहुत ही बड़ा मैच खेला जाएगा और जिस मैच का नाम होगा जय बजरंग शिव वर्सेस आर्यन सागर गोवा यहां पर पैरों को पकड़ने की कोशिश लेकिन जीप नहीं बना पाए राइडर के हाथ सफलता लग गई वन टच वन ट्रॉय राइडर राइडर की कला देखे दादा रेड करने की उनकी हिम्मत देखे ताकत देखे उनका वेट देखे कभी कबड्डी कभी कबड्डी के खेल के अंदर कभी कभी ताकत काम कर जाती है तो कभी कभी माइंड कभी कभी ताकत के आगे माइंड भी सक्सेसफुली अपना कार्य कर जाती है राहुल भाई रेड के लिए तैयार जर से रंग टीम के खिलाड़ी राहुल दोनों कॉर्नर पर अच्छी दौड़ लगाते हैं राडर <ज़त्तिकतलगे> से पॉइंट पॉइंट का कक्षव जर्सी नंबर दस के खिलाड़ी एक बार फिर से तुरंत कुड़ी के लिए अपनी संघर्ष यात्रा दिखाते हुए 30 सेकंड की 30 सेकंड के भीतर राइडर को अपना संघर्ष भरा चप पर ट्राई करना है और उसके साथ-साथ अपने तक टीम्स के लिए पॉइंट्स की सख्त जरूरत है जब-जब एक-एक गोल से जैसे पानी का घड़ा भरता है बर्दा उसी तरह एक-एक पॉइंट से ही आपकी लीड स्टॉम्प बनती जाएगी तभी सामने वाली टीम पर प्रेशर पड़ता जाएगा पांच कार्ड फेस तरुण कुड़ी के पास ग्राउंड के भीतर मौजूद रेड की यहां पे जो भूमिका है जर्सी नंबर 11 के खिलाड़ी हमारे गन्ने के जूस वाले दादा ने अब तक बहुत जूस से अब तक पर बिगुल बच चुका है राइडर को अपने आप को लॉबी से टच होने से भी बचाना है साथ साथ पॉइंट की जरूरत क्या यहाँ पे राइडर सक्सेसफुली काम करेंगे या फिर डिफेंडिंग टीम का राइडर को एक रेड में तीस सेकंड मिलते हैं दादा चार का डिफेंस तोरणपुरी के पास अभी भी मौजूद चार के डिफेंस में काक्शोड़ की ओर से रेड यहां पे शुरू क्या इस बार अपने टीम्स के लिए पॉइंट्स ले पाएंगे या नहीं यहां पर बड़ी आसानी के साथ सावधानी के साथ, के साथ को अंजाम देने के बाद वापस चले गए अपने खेलने में बक्सी हर ले ले आ, परत एक मैच खेल मधु जो आरियन तो आरियत थर्ड रेड टू ऑडाइ रेट करो या मरो की पोजिशन यहां पर एक बार फिर से धमाके right धमाकेदार ये पहला सेमीफाइनल का सीजन चल रहा है यहाँ पे 2024 का ये काक्षवर्ड का टूर्नामेंट का आज का कल रात से लेकर के अब तक धीरे धीरे शाम का माहौल बनता जाएगा तब तक कंटिन्यू मैचेस यहां पर है और लगभग 24 24-25 टीमों ने यहां पे हिस्सा लिया था और सेकंड राउंड में मेरे ख्याल से 12 टीमें थी लेकिन 10-10 मिनट के दो हाफ होने के कारण पुनः हमेशा खेल चालू है जर्सी नंबर रैड है तोरणकुड़ी संघा हुकला चुकला तोरणकुड़ी वर्सेज काक्वड़ काक्वड़ बना तोरणकुड़ी ये पहला सेमीफाइनल जो जीतेगा सीधा दो हजार चौबीस पायरियागढ़ किरोड़ा क्लब काक्शव के फाइनल में जाने वाली पहली टीम बन जाएगी और दूसरे सेमीफाइनल से जो टीम फाइनल में जाएगी वो और इनमें से जो जीतेगी उनके बीच 2024 का मेगा फाइनल यहां पर खेला जाएगा आधे पौन घंटे के बाद पांच का डिफेंस काकशोड़ के पास अभी भी मौजूद बरकरार है दो खिलाड़ी आउट होने के बाद बाहर दोनों पवन पुत्र टीम के बड़े सदस्य हैं सीनियर खिलाड़ी है। एक का वक्त था जब जय भद्रा और पवन राजा का डंका बजता था लेकिन अभी जय भद्रा और पवन राजा का जो नाम है कुछ हद तक उनके पुराने खिलाड़ी अब ज्यादा हिस्सा नहीं लेते खेल में इसी के कारण पवन पुत्र और पवन जय भद्रा नाम सुनने को नहीं मिलता दादा दाद राइट आउट वन पॉइंट कुड़ी खूप जाम झालेले दिसत आहेत ते त्यांनी इकडे यायचे आणि गाणे वाले त्यांची जी टोपी आहे ती टोपी स्पेशल हिमाचलची टोपी आहे ती हिमाचलचे लोक या पद्धतीची टोपी युज करतात या ठिकाणी एंट्री रीड झालेली आहे तरुण कुडू संघाकडनं आणि राहुल आलेला आहे जर्सी नंबर सात मध्ये काक्षवड संघासाठी रेट टाकताना दिसतोय तो राहुल या ठिकाणी राहुल आपल्या संघासाठी पॉईंट घेऊन किंवा नाही आणि या ठिकाणी मला नव्हता म्हणून त्यांना या ठिकाणी बोनस दिला गेलेला नाही कुठे लास्ट वन मिनिट लास्ट वन मिनिट लास्ट वन मिनिट रस वाले दादा स्वतः रस पिताय स्वतः रसचा स्वाद घेताय कमी पे संध्याकाळी जेवण करायचंय तुम्हाला घरी आहेत ते का संघाला आणि जर्सी नंबर बाराचा रायडर हा थोडाशी एकदा रेड टाकताना दिसतोय या ठिकाणी रायडरचा शरीर पाहून असं वाटतय की सुपर दुपार रेड होऊ शकते परतपुढी संघासाठी जर प्रयत्न केला तर शंभर टक्के त्यांना रेष मिळेल आणि जर काक्षोडने चांगली पकड केली तर शंभर टक्के त्यांना आराम करण्यासाठी बाहेर जावं लागेल याच्यात जा काही शंका नाही आणि ते झालं ज्याची मी चर्चा करत होतो राईट आउट लाड ला्री पॉइंट तोरण कुडीची चला सेकंड हाफ या ठिकाणी सुरू होतोय तोरण कुडी आणि कक्षवड पहिल्या सेमी फायनल दुसरा आमचा खेळ या ठिकाणी चालू झालेला आहे हा मोठ्या मूड मध्ये रायडर आलेला आहे तो तोरण संघाचा आणि यांचा जर रेडचा सिलसिला जर चालू झाला तर शत्तर टक्के वारसे करू शकतात ते वन्टा खेळ आहे तोरण कुडी तोरणकुडी वर्सेस का पहिला सेमीफायनल या ठिकाणी आपल्या सर्वांच्या समक्ष चळवला जातोय जे जिंकेल तो दोन हजार चोवीसच्या फायनल मध्ये प्रवेश करेल हरलेल्या संघाला सुद्धा या ठिकाणी चान्स असेल परत एकदा खेळण्याचा तीस सेकंद पूर्ण घेताना रायडर की ओर से फिर से वही रायडर जिसने पहली रेड में राहुल को बाहर किया छे का डिफेंस एक बार फिर से ग्राउंड के भीतर मौजूद क्या इस बार अपने टीम्स के लिए पॉइंट्स ले गया नहीं। और इस बार खाली हाथ वापस योगेश जर्सी नंबर दो में रेड के लिए तैयार जर्सी नंबर दो योगेश योगेश को एक अच्छी तंदुरुस्त भरी चतुराई भरी रेड करनी पड़ेगी टीम के लिए और यहां पे तो जोखिम लेना है टीम तेरु कुड़ी को वैसे तो ऑलरेडी मेरे ख्याल से काफी छोड़ थर्ड रेड टूआ यहां पर बिगुल बच चुका है योगेश के लिए पॉइंट लेना बहुत ही जरूरी है बिना पॉइंट वापसी नहीं कर सकते दादा राउड राउंड वन तो पॉइंट चोरनपुरी थर्ड रेड, टू आडा रेट चोरनपुरी के राउर के लिए पांच खिलाड़ी गोडा सोन से दादा केवल टच वॉल से काम बनेगा नहीं तो काम अधूरा रहेगा सपना साकार नहीं होगा कक्षवड वर्षे तोरण कुडी पहिला सेमीफायनल या ठिकाणी आपल्या सरण्याच्या समोर खेळवला जातोय आणि त्या पहिल्या सेमीफायनल मध्ये दोघे साखळी तालुक्यातील संघ आहेत तोरणकोडी आणि काक्षवड आणि दुसऱ्या मध्ये एक संघ आहे बागलाम तालुक्यातील आणि दुसरा संघ आहे तो साक्री तालुक्यातील तीन संघ आहे चार मध्ये साक्री तालुक्यातील आणि एकमेव असा संघ आहे जो नाशिक जिल्ह्यातील आणि बागलान तालुक्यातील आहे आणि ज्या संघाचं नाव आहे आर्यन सागर गोळवाड जर्सी नंबर पारा किरायडर एक पर्या संघरी एक रनिंग करते रनिंग के साथ साथ टच का प्रयास झूठते हैं लेकिन अभी तक उनके प्रयास को सफलता दिखती नजर नहीं आ रही हर राइडर को एक रेड में तीस सेकंड का मौका मिलता है राहुल बड़ी देरी के बाद राहुल को रेड के लिए आमंत्रित किया गया है राहुल आ, छे का डिफेंस राहुल के लिए ग्राउंड के भीतर मौजूद क्या राहुल ये पे अपने टेस्ट के लिए पॉइंट्स लुटा पाएंगे या नहीं और यहाँ पर अगर कुछ पाना हो तो कुछ खोना पड़ेगा यानी कि इसका मतलब है अगर आप मैच को जीतना चाहते हो तो संघर्ष करना पड़ेगा जोखिम भरा कार्य करना पड़ेगा एकता के साथ डिफेंस करना पड़ेगा और अपने राइडर को सुपर डुपर रेड करनी पड़ेगी और हिम्मत दिखानी होगी तभी आप मैच में यू टर्न ले पाओगे अन्यथा आसानी से कोई पॉइंट आपको देगा नहीं चाहे राइडर हो या डिफेंडर हसन इसे कोई पॉइंट नहीं देना चाहेगा हर किसी का मन होता है कि मैं थर्ड रेड टू और एक बार फिर से यहाँ पे जो एक के खिलाड़ी रेड के लिए यहाँ पे मौजूद और हमारे मोबाइल वाले आ चुके हैं उनका भी धन्यवाद संजीव भाई के साथ आए मोबाइल वाले उसका नाम मैं भूल गया लगभग बारह महीने के बाद मैं उससे मिल रहा हूं और ये थर्ड रेट एक बार फिर से बिगुल बजता हुआ जब भी बिगुल बजे तो आप समझ लो आने वाले तीस सेकंड आपके लिए खतरे के हैं खतरे से कम का वक्त नहीं है टू पॉइंट बाई तोरन कुड़ी बुरा गाड़ी वाले और ता बंद पड़ ले है संपलेले आहे पण मला गाणीवालाशी पहिला फोन कर दिला वर्षाला माझा दोन बेलया द्या आई वर्षाला पहिला चौदा किलोनी एक बेली देशी ना पे एक बार फिर जिरोल एक खिलाडी रेड करते हुए द्वारा सुपर का मौका यहाँ पे राइडर के पास भी मौका है एक दो पॉइंट बटोरने का लेकिन आए क्रॉस लाइन क्रॉस करके तुरंत वापस कुछ नई रणनीति के साथ दोनों टीमें अपना प्रदर्शन पेश कर रही यहाँ पे जर्सी नंबर ग्यारह के खिलाड़ी काक्शोड़ की और से रेड करते हुए सात का डिफेंस ग्राउंड के भीतर यहां पे कुछ दोनों खिलाड़ियों में नजरों नजरों में एक इशारा हुआ लेकिन दोनों ने तुरंत मान लिया इस बात को. सुपर जर्सी नंबर जीरो दो के खिलाड़ी आए क्रॉस लाइन क्रॉस करने के बाद तुरंत वापस टाइम आउट का आक्षेपर चला शंबर टाइम होनार मजे होना जर्सी नंबर 11 का खिलाड़ी एक बार फिर से का छोड़ के और से अरेड करते हुए कुछ हद तक अंपायर मैच अभी भी किधर यू टर्न लेगा पता नहीं राइट राउल वन पॉइंट तोरण गुड़ी अब तो लगता है डोंगरिया के ऊपर पूरा दारूंदार पूरा डोंगरिया के ऊपर प्रेशर हो सकता है डोंगरिया डायरेक्ट सुबह टेकर का मौका अब आएगा मजा क्या यहां पर डिफेंडिंग टीम मजा लुटाएगी या फिर राइडर क्या होगा पता नहीं सिंगल पॉइंट बाय थोरा कुड़ी आखिरी बचा हुआ खिलाड़ी डोंगरिया देख सकते हैं डोंगरिया अपने टीम के लिए क्या कुछ कर पाएंगे डोंगरिया से उम्मीद है कि एक का सुपर रेड कर जाए अगर एक सुपर एट हो सकती है डोंगरिया के तो काम कुछ हद तक आसान बन सकता है सभी ने तालियां बजाई सभी ने उत्साह महिला मंडली ने सुधा टाया वाले खरना है डोंगर ने बोबर गए फक्त पकड़ने फंडा देना जो यूज किया परिस्थिति परंतु यहां खा मजा आली पाहिजे हा जिंकायला कोणी बी जिंकेल काही अडचण नाही फक्त मजा आली पाहिजे बघायला हा ला थ्री टच फोर पॉईंट काक्षवाड तीन टच आणि चला या ठिकाणी पुढे शेतका खेळ चालू झालेला आहे आणि या ठिकाणी तोरणपुढी संघाचा कुठले एक्का मैदानामध्ये रेट टाकताना दिसतो आपल्याला या ठिकाणी मी डोंगऱ्याची रीण चालू होण्याच्या आधीच हा केलेला होता सर्व प्रेक्षक दारूदार डोंगऱ्याचा डोंगऱ्यावर आलेला आहे वेळ तर त्याने खरोखर ते सक्सेसफुली काम करून दाखवलेलं आहे आणि आपल्या टीमला ऑल आउट पासून पण वाचवलं आणि मला वाटतं मॅच कोणाकडे असेल हे आपल्याला सांगता येणार नाही स्कोर आमच्यापासून जवळजवळ पन्नास फुटाच्या अंतरावरती आहे म्हणून आपण सांगू शकतो पण असेल ना असे दोन चार पॉईंटची लीड तरी असेल काक्षवड केलेलं बारा आणि सतरा सतरा पॉईंट काक्षवड बारा पॉईंट तेरण कुडी जर डोंगराची सुपर रेड झाली नसती शक्य मैच का लेवल अस्थि नॉट राउंड वन पॉइंट का और यहां पर एक बार फिर से राहुल जर्सी नंबर तीन के खिलाड़ी रेड के लिए मौजूद एक का अच्छा माहौल सुपर टेकर ऑन फ्लाइट टोरन टूरी लास्ट मिनट <laughs> <laughs> या ठिकाणी <laughs> <Thing Dieses> <inação cohesive> <änge faces> काल जेव्हा खामला गुजरात मध्ये कबड्डीचा शुभारंभ झालेला होता तेथील विद्यार्थींनी आ, दोन असे सुंदर स्वागत स्वागत त्यांनी त्या ठिकाणी डान्स केलेला होता युट्यूब चॅनल सुंदर डान्स केले टाइम्यू फर द्वारा हारती संघांनी कुठे चल केलं दादा परत या ठिकाणी तुमची मॅच होईल हरलेल्या संघांची या ठिकाणी पहिल्या सेमी फायनल मध्ये रिझल्ट आलेला आहे या ठिकाणी पहिल्या सेमी फायनल मध्ये मागच्यावर संकल्प झालेला आहे आणि उत्पादन वगैरे झाल्याचा माल सांगा